નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો આપ સર્વે મિત્રોનું સહૃદય હાર્દિક સ્વાગત છે આપણે પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ એવી ગુરુ શાળાની અંદર તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આજના આ વિડીયોની અંદર તમે થમદલ જોઈ લીધું છે ધોરણ નવ વિષય હિન્દી વિષયની અંદર ચેપ્ટર નંબર દસ જે છે આપણું ભારત ગૌરવ એનું આજે આપણે સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આ વિડીયોની અંદર સંપૂર્ણ જોવાના છીએ તો વિડિયોને તમારે છેલ્લે સુધી સ્કીપ કર્યા વગર પૂરેપૂરો જોવાનો છે અને હા મિત્રો જો ચેનલ ઉપર નવા હોય પ્રકૃતિ કા લીલા સ્થળ કહા ગયા તો ભારત મેં હિમાલય મનોહર પર્વત તથા ગંગા જૈસી પવિત્ર નદી દેશ કો પ્રકૃતિ કા લીલા સ્થળ કહા ગયા હે તમને સ્વાધ્યમાંથી પ્રશ્નો પૂછાતા હોય છે એટલે તમારે સૌપ્રથમ પરીક્ષા ની તૈયારી કરતા પહેલા બધા જ ચેપ્ટરના સ્વાધ્ય એકવાર રિવિઝન કરી લેવાનું છે બીજું છે કે વિધાતાને નર સૃષ્ટિ કાશે ક્યાં तो विधाता ने नर सृष्टि का विस्तार अपने भारत देश से किया है चौथो आर्य किन किन विषयों में आचार्य थे तो आर्य सभी विधाताओं तथा कला कौशल में आचार्य थे यानी कि कुशल थे पांचवों आर्य की संतान आज किस स्थिति में जी रही है तो आर्य की संतान आज अधोगति की अधोगति में जी रहे हैं, यानी कि उनका पतन हो रहा है अगर छठो के आर्य की क्या विशेषताएं रही है तो आर्य हमेशा स्वार्थ से अधिक परोपकार को महत्व देते हैं वे मोह से दूर रहे हैं और निष्क्रिय रहना पसंद नहीं करते बीजो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पांच छह वाक्य में लिखे थोड़ा मोटा प्रश्न अपने जवाब जो पहले गुप्ता जी ने भारत के गौरव को किस रूप में हमारे सामने रखा है गुप्ता जी यानी कि इस कविता के कवि तो गुप्ता जी कहते हैं कि भारत प्रकृति का पुण्य लीला स्थल है यह ऋषियों की पावन भूमि है भारत ही संसार का शिरमोर है भगवान की बनाई बहुभूतियों का सबसे पहला भंडार भारतवर्ष ही है यहाँ के निवासी आर्यों की यह प्रसिद्ध भूमि है आर्यों ने ही संसार को विद्या विद्या और कला कौशल्य की शिक्षा दी है इस प्रकार कवि ने भारत के गौरव को हमारे सामने रखा है बीजो जो है कि भारतवासियों के बारे में गुप्ता जी ने क्या कहते हैं गुप्त जी क्या कहते हैं तो गुप्त जी के अनुसार भारतवासी आर्यों की संतान है एक समय था जब आर्यो विद्या और कला कौशलों में सबसे आगे थे पूरे विश्व में उनका कोई मुकाबला नहीं कर सकता था परंतु आज उन उन महान आर्यो की संतान होकर भी आज भारतवासी अधोगति में पड़े हुए प्रगति की दौड़ में वे पीछे पीछे रह गए हैं फिर भी अपने महान पूर्वजों के उच्च आदर्शों को भी वे भूल नहीं पाए अगर से अगर विकल्प पसंद करी खाली जगह एग्जाम अंदर पूछा ही सके तो भारत को खाली जगह कहा गया है तो भारत को ऋषि भूमि कहा गया अगर है अगर जो आगे से बीजो के वृद्ध भारत वर्षी संसार का खाली जगह है तो वृद्ध भारत वर्षी संसार का सिरमौर है तीजो विधि ने खाली जगह का विस्तार यही से किया है तो विधि ने नर सृष्टि का विस्तार यही से किया हुआ है अगर जुए अपने आगे से चौथो के भारत के निवासी खाली जगह है तो भारत भारत के निवासी कौन है तो भारत के निवासी आर्य है पांचवो आर्यों की संतान की आज खाली जगह हो गई है तो आर्यों की संतान की आज क्या हो गई है अधोगति हो गई है नेक्स्ट आगे बढ़िए आगे से चौथा के क विभाग को उचित ख विभाग के साथ जोड़ते हुए पूरा वाक्य लिखिए जो तुम्हारा काव्य अनुसार आपने संपूर्ण वाक्य बताना है अविभाग तो विभाग अलग-अलग तुमने अपेलो है तो पहला वृद्ध भारतवर्षी संसार का तो वृद्ध भारतवर्षी संसार का क्या है शिरमोर है जैसे विद्या कला कौशल्य के इंद्र राव से जो सको इंद्र राव से छठो तो प्रथम आचार्य आर्य है तीजो संपूर्ण देशों से अधिक भारत का क्या है इंद्र न्दर तीजा इंद्र राव से एक उत्कृष्ट है तो, तो भगवान की भावभूति का तो चौथा इंद्र राव से बे प्रथम भंडार है પાંચમો ભારત જૈસા પુરાતન દેશ પાંચમા પાંચમો નિમ્નલિખિત કાવ્ય પંક્તિઓ કાશય સ્પષ્ટી એનો આપણે આપવાનો છે પેલો વૃદ્ધ ભારત વર્ષ સંસાર કા છે आज वक्य है अपने अर्थ विस्तार करने तो शिरमोर का अर्थ है सरदार अथवा श्रेष्ठ चरित्र वाला नायक प्राचीन काल में ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में भारत क्या है भारत आगे है भारत ने ही विविध विद्याए सिखाई और कला कौशल्य का, का ज्ञान दिया है इस देश ने संसार को सभ्यता और संस्कृति के पाठ सिखाए आज भी हमारा देश संसार को सुख शांति और मानवता का संदेश दे रहा है एक क्षेत्र में दुनिया उसके नेतृत्व को सरह रही है जो तो सको आग से बीजू के भगवान की बहुभूतियों का यह प्रथम भंडार है एनो अपने पावर जो है तो बहुभूतियों अर्थात संसार के वैभव के उपकरण सोना चांदी हीरे मोती आदि बहुमूल्य पदार्थों को भारत ने पता लगाया है रेशमी वस्त्र बनाने की कला यही विकसित नहीं विकसित रेशमी वस्त्र बनाने की कला यहाँ विकसित हुई इस प्रकार भारत में केवल ज्ञान विज्ञान का विकास ही नहीं हुआ वैभव के उपकरणों का भी उपयोग यहीं से छठों के निम्नलिखित शब्दों के विरुद्ध शब्द दीजिए शब्द आपने अपना परीक्षा ने अंदर सौ टू अधिक उद्वगति पचीजे वृद्ध तथा तो से युवा अगर से पुरातन तथा तो से नूतन प्रथम तथा तो से अंतिम विस्तार तथा तो से संकुचन पुण्य भूमि तथा तो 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 से पाप भूमि उत्कर्ष तथा से अपकर्ष उच्च तथा से निम्न अग्र जाइए अगर से नीचे दिए गए शब्दों के पर्यायवाची शब्द दीजिए तो हिमालय तथा से हिमगिरी गंगा तथा से भागीरथी गिरी तथा से पर्वत भूमि तथा से धरा विश्व तथा से संसार